everyday call and a very warm welcome to the 43rd EXCO Foundation Day here in Lada once again. 43rd year since its establishment in the year 1978. We welcome all the dignitaries, delegates, well-wishers and the people of Lada to this vibrant celebration. The East Coming Social Welfare and Culture Organization, being the filial organization, not only advocates loss of culture is loss of identity, but also encourages unity in diversity, harmony and brotherhood, educational and vocational upliftment, and women empowerment. This year, EXCO has chosen Reach the Unreached as a maneuver to seek developmental activities for Lada. We hope to see Lada keeping abreast with the rest of the places in East Coming District and in the world. To commemorate the legacy of our founding members and EXCO's 43rd year, let us all come together to witness unflaring of the flag. May I request all the dignitaries, delegates, committees, and the core committees, please join the unflaring of the flag. I, on behalf of Central Junta Member EXCO, and on behalf of the people of Lada, and on behalf of the organizing committee of this 43rd Foundation of EXCO, welcome you all. Welcome you all at Lada. Welcome you all at Lada. Thank you. Sajalong community ke aur se ek chota sa gift aap logon ke liye. Aap log itna dur se yahan pahuncha. 1500 मीटर हाई एल्टीट्यूड में हमारे साथ यही है लादा और यही है EXCO के प्रोग्राम. ना पहले कभी हुआ था ना होगा. ये बहुत ही इम्पोर्टेंट डे है. होगा होगा होगा, श्योर होगा. इस ढंग से नहीं हो पा सकते, अलग बात है, श्योर होगा. लेकिन आप लोगों को यहाँ तक बुलाना ये सबसे बड़ा बात है. पहले तो कभी हुआ नहीं था, लेकिन अभी इस तरह से होते रहेगा. होते रहेगा जब तक EXCO है. इस तरह से हमारा रिश्ता अनरिश्ता प्रोग्राम होते रहेगा. और आप लोग भी कभी ये नदी पहाड़ के नाम ना जान के नहीं जाना है. इसलिए आप लोग बीच बीच में कहीं क्या सतम है उसको देखने भी जाना है. तो यही लादा है.
ये हमारा सजोरों कम्युनिटी की ओर से टोकन ऑफ लव। Sir, do the honor. And again, I request all the gathering, please, as a mark of respect, please standing ovation for them. तालियां का कमी नहीं होना चाहिए, जोरदार बजना चाहिए। आजकल हम लोग हमारे दो को भी पराने नहीं सका है, लेकिन उन लोग इतना सुंदर से आगे बढ़ाया बच्चों को, इसलिए उसका तालियां से कमियां नहीं होना चाहिए। Thank you everyone. He graduated from Cotton College Guwahati on 1996 and took his LLB degree from JB Law College. Congratulations sir. Congratulations to Dubai. Dear lovely audience, please keep your claps going on. Thank you. तालियां बजते रहनी चाहिए। Thank you so much, our HMLS sir. May I request you to have your comfort. Next, may I call the parents or guardians of Miss Roshni Pardung over the stage, please.
EXCO is elated to give away the certificate of merit to Miss Roshni Paul. May I request? Thank you. When we are giving the certificate of merit, next may I request Rikayal Hisang. Next, may I request parents or guardians of Miss Sari Blage to please come over the stage to receive certificate of merit. Very best for your bright future ahead. Dear students, or our is coming headquarters. 141 किलोमीटर डिस्टेंस और आप लोग बहुत तकलीफ और हमें जलना पड़ा होगा उसके लिए मैं सभी लोगों से रिक्वेस्ट है जिन जिनका पास है आप लोग भी सरेंडर किया जाए एयरगन है जो नेशनल लेवल में जो शूटिंग में कंपटीशन किया जाता है लेकिन हम लोग यहाँ चिड़िया मारने के लिए यूज़ किया जा रहा है ये गलत है ये हम आज चार तो एयरगन जो है हमारा ऑनरेबल मिनिस्टर फॉरेस्ट एंड एनवायरनमेंट एंड बामिंग का जो एडीसी सर है टोंगेलवा सर उनके कस्तोदी में हम लोग दे दिया है तो इसी तरह आप सभी लोग भी ऐसे हम लोग का साथ शामिल रहिए एयरगन सरेंडर कीजिएगा हम लोग जब अभियान इसको आगे बढ़ाएगा तो आप लोग काइंडली जिस चीज़ का पास है हम लोग को साथ दें नहीं इसमें ऐसा है कि मैंने स्पीच में वही मेंशन किया कि अपना इस कमिंग डिस्ट्रिक्ट में हम पांच भाई हैं जिसमें से सबसे बड़ा भाई कम्युनिटी में से हम निशी में है देन हमारा सजलुंग है रोहिक है आका है गालो है तो मैंने वही आस्को का प्लेटफॉर्म में चेयरमैन को यहाँ का पूरे और खास करके अपना जो रिप्रेजेंटेटिव्स है कि उन लोग को आने वाला पंचायत में आस्को ने ऐसा एक रेजोल्यूशन लेने से आने वाला पंचायत में जो अपना एक जेपीसी है उनको पाँच साल में अगला सजलुंग कम्युनिटी को पाँच साल के लिए और अगला आका को ऐसा हम मौका देने से टिक रहेगा ये मेरा अपील था सर वाटर रिसोर्स एंड डेवलपमेंट का मिनिस्टर भी है और इस कमिंग में देखा जाए तो अभी पानी का बहुत प्रॉब्लम्स हो रहा है उस पर आपका क्या नेक्स्ट स्टेप रहेगा पानी का तो वैसे प्रॉब्लम नहीं है अभी जो इस कमिंग डिस्ट्रिक्ट में जो लाइम में बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बनाया वो अभी कुछ महीना या साल के बाद भी वो शुरू हो जाएगा सर पानी का तो ऐसी दिक्कत तो नहीं है कमिंग के बाद में ये जब हम आए थे रोजो में भी आपका जल जीवन के मिशन भी थे वहाँ पे पहुँचा नहीं है सर वहाँ के जो जितने भी वहाँ बड़ी कम्युनिटी है पानी को लेके काफ़ी डिफिकल्टी फेस कर रहे हैं वो जल जीवन मिशन का ऐसा है कि इसमें पहला फेज में जिस गाँव में नाम हुआ जो जिसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में जो रिकॉर्ड चला गया जो वाटर सप्लाई कनेक्टेड नहीं है वो फर्स्ट फेज का हो गया अभी जो में नहीं हुआ वो सेकेंड फेज के लिए गवर्नमेंट और अपना डिपार्टमेंट जो सर्वे चल रहा है वो भी मिल जाएगा सर देयर इज टॉक गोइंग ऑन इन द सेंट्रल लेवल फॉर द पाम ऑयल कल्टीवेशन इन द एंटायर नॉर्थ ईस्ट रीजन व्हाट्स योर स्टैंड ऑन दैट वो पाम ऑयल के लिए लास्ट टाइम ऑनरेबल सीएम साहब के साथ मीटिंग हुआ
और वहाँ का पार्टी वहाँ से दिल्ली से वहाँ से लोग आए थे, उसका मीटिंग हुआ है। इसके लिए अभी गवर्नमेंट क्या करना, गवर्नमेंट का गवर्नमेंट लेवल में पॉलिसी बना रहा है, अकॉर्डिंगली वो पॉलिसी के हिसाब से ये काम होगा। बट द पाम ऑयल कल्टीवेशन इज हार्मफुल फॉर द एनवायरनमेंट, व्हाट्स योर से ऑन दैट? नहीं, अगर पाम ऑयल इस एनवायरनमेंट का हार्मफुल बहुत एग्जैक्टली उसको किस प्रकार से अपना नॉलेज में तो अभी तो हुआ नहीं है, तो ऐसे तो नहीं होना चाहिए। अगर होने से पाम ऑयल के लिए अगर ऐसा होता तो बाकी रेस्ट ऑफ कंट्री में भी है, दूसरे स्टेट में भी है। सर, कोई कोई कंट्री में है विच इज़ लाइक अभी बोल रहे कि अफेक्टिंग द एनवायरनमेंट, उनको उन्होंने भी सोचा था कि दिस इज़ अ नाइस लाइक अच्छा स्टार्टअप है, बट अभी उनको भी फेस करने कर रहा है कि दैट इज़ नॉट गुड फॉर एनवायरनमेंट ऐसा बोल के। हाँ, उसका अगर कहीं साइंटिफिकली कुछ होता है तो वो गवर्नमेंट का जो साइंटिफिकली दिखेंगे बाद में, उसके लिए अभी तो अपना अरुणाचल प्रदेश में उसका प्रोडक्ट अभी तो हुआ नहीं। उसके लिए मीटिंग कई बार हुआ है सरकार के साथ, ऑनरेबल सीएम के साथ में, अभी तो उसका डिस्कशन में चल रहा है अभी। तो जैसे हमने देखा है नहीं, अभी देखिए ये इस साल जो गवर्नमेंट ने ये निर्णय लिया कि ईयर ऑफ द एजुकेशन, इस साल से जिस जिस में जहाँ जहाँ में इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, जहाँ में टीचर का कमी है, तो उसके लिए सरकार इस साल से पूरा उसके लिए फंड भी रखा हुआ है। सर, जैसे ड्रग्स को लेके हम देखते हैं कि रिहैबिलिटेशन सेंटर या डीहैबिलिटेशन सेंटर है ही नहीं, तो इवन अरुणाचल में स्टेट में ही नहीं, एक दो है, कैपिटल में भी एक है जो फंक्शनिंग प्रॉपर्ली नहीं है, एक पासीघाट में है, दैट्स ऑल्सो नॉट वर्किंग। वो एक्चुअली पासीघाट वाला रिहैब भी नहीं है, वो एक लाइक जुवेनाइल होम है, तो उसके बारे में आप क्या बोलो, क्योंकि ड्रग्स जो अभी है बहुत ही सोसाइटी को एक प्रॉब्लम देने वाला है और उसके ऊपर कोई टेकअप भी नहीं हो रहा है, नो एनजीओ इज वर्किंग। एक पासीघाट में एक एनजीओ है वही वर्क कर रहा है और एंटायर स्टेट में नो एनजीओ इज वर्किंग। एंड देन हम लोगों ने जब ओलिक कोई सर से इंटरव्यू लेने के लिए किया तो ही इज लाइक नॉट पिकिंग अप माई कॉल्स ऑल्सो। नहीं, ये देखिए आप लोग का चैनल के माध्यम से मैं खास करके युवा लोग को मैं रिक्वेस्ट करना चाहेगा कि ड्रग्स में काफ़ी हमारा अरुणाचल में काफ़ी यूथ लोग में डूब रहे हैं, तो मैं हमेशा मैं कई मीटिंग में और मेरा विजिट में हमेशा मैं लोगों को ये मैसेज देता हूँ कि ड्रग्स छोड़िए, खेल में जोड़िए। तो आप ड्रग्स से अच्छा आप खेल में जोड़िए, सुबह शाम खेलिए, तो इसका जो रिहैबिलिटेशन सेंटर के लिए आपने जो सवाल किया उसके लिए अभी गवर्नमेंट जो है खास करके हम लोग यहाँ से दूसरे स्टेट में भेजता है अरुणाचल से, तो अभी तक वो रिहैबिलिटेशन सेंटर अभी तो बना नहीं है, तो उसके लिए भी हम लोग लास्ट बार बजट में हम लोग का कैबिनेट ने उसको डिसाइड किया कि बहुत बड़ा सा एक रिहैबिलिटेशन यहाँ अरुणाचल प्रदेश में होना चाहिए। फिर उसके लिए भी काफ़ी उसका जो देख रेख करने वाला उसका भी एक्सपर्ट चाहिए, तो उसके लिए हम सरकार जो है काफ़ी ध्यान में है, जरूर करेंगे।